सर, आपकी पत्नी किसी और से प्रेग्नेंट है? तभी बीवी बोलती है क्या हुआ बेबी? तो पति बोलता है कुछ नहीं, हमने बड़ा पिज्जा ऑर्डर किया था लेकिन ये छोटा पिज्जा लेकर आ गया, ये हमारा ऑर्डर नहीं है, जाकर बड़ा पिज्जा लेकर आ। तभी लड़का बोलता है सॉरी सर, मैं किसी और का पिज्जा ले आया, और चला जाता है। फिर लड़की बोलती है कोई बात नहीं, बच्चा ही तो था। तो ये बोलता है तुम यहाँ रुको, मैं वॉशरूम जाकर आता हूँ, और चला जाता है। फिर इस लड़के के पास आकर कहता है क्या बकवास कर रहा था मेरी बीवी के बारे में? फिर लड़का बोलता हाँ साहब, मैं सच कह रहा हूँ, आपकी बीवी किसी और से प्रेग्नेंट है। तो यह बोलता है तेरे को कैसे पता है? मेरी पत्नी प्रेग्नेंट हो ही नहीं सकती क्योंकि हमारी 3 दिन पहले ही शादी हुई थी। अरे साहब, आपकी बीवी आज सुबह ही यहाँ आई थी, तो वह अपने बॉयफ्रेंड को बोल रही थी मैं आपके बच्चे की माँ बनने वाली हूँ, और ये सब मैंने सुन लिया था। अगर आपको विश्वास नहीं है तो पास वाले डॉक्टर के पास जाकर पूछ लेना। फिर ये बोलता है ठीक है, मैं डॉक्टर के पास जाकर पूछता हूँ। फिर लड़का डॉक्टर के पास जाता है तो उसकी बीवी पहले से ही डॉक्टर के पास थी, और डॉक्टर को बोल रही थी ये बच्चा मेरे बॉयफ्रेंड का है, मेरे पति का नहीं है, इसलिए मैं एबॉर्शन करना चाहती हूँ। इसके बाद जो हुआ वह देखने से